हाय फ्रेंड्स, मैं अंसराज और आज मैं फोर्ड फिगो डीजल TDI इंजन का हेड ओवरऑल कर रहा हूँ। तो इसको हेड ओवरऑल करने में क्या क्या प्रोसेसिंग होती है इसकी फ़िटिंग में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ओपनिंग की फ़िटिंग तो मैं बना नहीं पाया कस्टमरों के कारण, बाकी फ़िटिंग आपको पूरी बता दूँगा। ये इसका ब्लॉक जो मैंने पूरा क्लीन करके ले लिया है। गर्माने के कारण इसका गैस किट उड़ गया था, तो मैं गैस किट इसका रिप्लेस कर रहा हूँ। ये हेड ये पेस्ट करवा के वाल नया डलवा के वाल सीले और इसको भी क्लीन करके मैंने ले लिया है। इसका एल्बो थर्मोस्टेट वाल जो इसके अंदर आता है, ये वाला। और ये इसका गैस किट है जो हमने न्यू मंगाया है जीनियन फोर्ड का, देख सकते हो आप। ये रहा फोर्ड, अच्छे से नहीं दिख रहा है। इसकी पैकिंग दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। इधर गई, ये रही फोर्ड जो 1234 रुपये का है। अब मैं इस हेड को उसके ऊपर टेक रहा हूँ। फ्रेंड, इसका गैस किट है, इसके अंदर हमको ये ऑयल वाला छेद ध्यान रखना हो। तो इसके जो अल्फा वेड आती है वो हमेशा टॉप की तरह रहते है, कोई भी गाड़ी कोई भी गैस किट हो। तो गैस किट ने हमने गैस किट को लगा दिया यहाँ पे, इजीली अच्छी तरह लग गया है। और एक इसके अंदर ये आती है पिस्टन इसकी, जिसके थ्रू ब्लॉक से हेड के अंदर ऑयल आता है। तो उनको छर्री वाली साइड है ना, ये ऊपर रखनी रहती है ताकि नीचे से ऑयल जाएगा, तब इसको प्रेस होते हुए ऑयल जाएगा, अंदर ऑयल जाएगा। अगर ये उल्टी लग गई ना अपोजिट साइड, तो इसके ऊपर ऑयल ही नहीं जाएगा, इसके अकेले काम नहीं होगा, इसकी कैम सीज हो जाएगी। तो ये यहाँ पे लगती है, देख सकते हो आप। ये मैंने लगा दिया। मैं इसका हेड ब्लॉक के ऊपर रख रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैंने इसका हेड इस पर रख दिया ब्लॉक पे अच्छी तरह। अब इसके पूरे बोल्ट लगाने जा रहा हूँ। इसके बोल्ट है 10 बोल्ट आते हैं इसके अंदर। पूरे बोल्ट डाल लिए हमने। अब इसको हम बोल्ट को टाइट करते हैं। ये बोल्ट टाइट क्रम वाइज होते हैं, सेंटर के दोनों, फिर ये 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 फिर ये, यानी पहले सेंटर के करो, अंदर से कसते हुए चलो हुई क्रॉस वाइज इनको। तो मैं कस देता हूँ इनको। फ्रेंड्स, मैंने इसकी आधी फिटिंग कर दी है। कैम एम लगा दिए, अचेले लगा दिए, इंजेक्टर लगा दिए, पीछे कॉमन रेड लगा दी, हाई प्रेशर पंप लगा दिया, डीजल फिल्टर की लाइनें लगा दी। अब इधर इसकी टाइमिंग मिलाने जा रहा हूँ। तो आपको बता रहा हूँ कि इसकी टाइमिंग कहाँ से लॉक होती है। कैम तो ऊपर से लॉक होती है, यहाँ से, यहाँ पे 12 नंबर का ये बोल्ट से इस जगह। और हाई प्रेशर पंप है तो 10 नंबर के बोल्ट से यहाँ पे लॉक होता है। ऐसे नीचे क्रेन है जो 8 नंबर के बोल्ट से यहाँ पे लॉक होती है ऊपर की तरफ, दिख रहा है। अब इसकी बेल्ट चढ़ा रहा हूँ मैं, टाइमिंग बेल्ट। फ्रेंड्स, मैंने इसकी टाइमिंग बेल्ट इंस्टॉल कर दी है। आपको एक बार फिर बता देता हूँ इसकी टाइमिंग कहाँ कहाँ लॉक होती है। कैम तो यहाँ से लॉक होती है 12 के बोल्ट से, और हाई प्रेशर पंप यहाँ से लॉक होता है टॉप पे 10 के बोल्ट से। फैन नीचे से बताता हूँ मैं आपको, यहाँ पे ऊपर की तरफ लॉक होती है 8 नंबर के स्क्रू से इसकी। और ये इसका एडजस्टर है, इसका आइडल बेरिंग सॉरी, और इसका वाटर पंप ये वाला। इसके लॉक्स निकाल लेता हूँ और एक बार राउंड लेके देख लेते हैं, कोई वाल तो टच नहीं हो रहा। फ्रेंड्स, मैंने इसकी कंप्लीट फिटिंग कर दी है, आप देख सकते हो सब कुछ। मैनिफोल्ड, एयर फिल्टर, टर्बो वर्बो, टाइमिंग कवर, कूलेंट बोतल, पावर स्टीयरिंग ऑयल बोतल, सब कुछ इसके लगा दिए। अब हम इसको स्टार्ट, बैटरी भी लगा दी है। अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं कि हमारा काम कैसा हुआ। स्टार्ट करिएगा, देख सकते हैं फ्रेंड, गाड़ी स्टार्ट है, आवाज़ सब सही है इसकी। हमारा काम एकदम सक्सेस हो गया है।
फ्रेंड्स मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के साथ ही इसका बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जब जब मैं वीडियो अपलोड करूं आपको ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आता रहे। ओके फ्रेंड्स।